वो बर्ड आता है, ये सब मुझे पसंद है। बहुत ज्यादा बर्ड आता है, बहुत मजा आती है। बर्ड आता है, वो पैरोट आता है 3000 से 4000। वो हमारे गुजरात में वो सुगरी बोलता है, पीड़ी सखी बोलता है, वो 2000 आती है। પછી काबर आती है, कबूतर आता है, बुलबुल आता है, गल्लेड़ा बोलता है, ये वो आता है। वो 4-5 जात का वो बर्ड आता है। सबसे ज्यादा उनकी टाइमिंग पसंद आई हमें कि जो सुबह हम 5 बजे उठते हैं, 5:30 बजे तक फ्रेश हो जाते हैं। 5:30 बजे के बाद सब लोग एक साथ में, हमारा पूरा फैमिली। For the last 17 years, Harsuk Bai and his family have been feeding thousands of birds every single day. वो बर्ड से खाने के लिए मैंने स्टैंड बनाया है, वो आपके सामने, और उसमें ये डूंडा रखता हूँ। तो वो पैरोट के सब बर्ड आता है ना, वो बर्ड है ना, वो सोमासा की जो बारिश की ऋतु है ना, तो उसको खाने का बहुत कम मिलता है। इसलिए हम भूखे रहते हैं तो कितना भूख लगती है, तो उसको ही भी भूख लगती है, तो सब हम मिलके उसको खिलाते हैं। ये टोटल राउंड वो आते हैं, खुश होके खाना खा के सब अपने अपने घर चले जाते हैं। वो बारिश आती है ज्यादा, तो पैरोट ऐसी पक्षी है कि वो शाकाहारी है, मांसाहारी नहीं है। मतलब मांसाहारी नहीं है और शाकाहारी है, इसे वो खावा आते हैं। तो वो बारिश વધારે आती है तो 1700-1800 का डूंडा खर्चा आता है। वो बारिश कम होती है तो 1000 के 800 का आता है। 3 महीना में 1.5 लाख का ये डूंडा खिला देता है। उसका जो खर्चा होता है ना, वो दूसरे के पास लेता नहीं हूँ, वो मेरा पैसा का खिलाता हूँ। हमारे सब परिवार वाले, कोई ऐसा नहीं है कि वडील ने हमको ये बोला और हम करते हैं, ऐसा नहीं है। सब जो करते हैं वो दिल से करते हैं। क्योंकि हमें जैसे जीने के लिए खाने की जरूरत पड़ती है, वैसे उसे भी जरूरत तो पड़ती ही है, और ये सब करके हमें बहुत मजा आता है। जब ये पैरट्स और कोई भी बर्ड्स आता है और खाना खाते हैं और वो हम उनको देखते हैं। मैं जे आसपास हमारा रेसिडेंट है, आसपास से 2000-3000 बर्ड को मैं देखता हूँ, तो उसको सामने बैठा हूँ, मुझे मजा आती है, उसका खाना खिलाता हूँ, और कुदरती रीते मुझे आनंद आता है।